दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी भी वीडियोस को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक साउंड इफ़ेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। और आप सभी जानते हैं कि जो साउंड इफ़ेक्ट होता है वो वीडियोस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं तो लोगों के लिए। तो सबसे पहले ये बात आती है कि यार ये साउंड इफ़ेक्ट हम लाए कहाँ से, क्योंकि जो इस समय पॉपुलर जो साउंड इफ़ेक्ट है वो काफ़ी अमेजिंग है। मतलब जो भी बहुत सारे यूट्यूबर्स अपने वीडियोज़ में यूज़ करते हैं वो साउंड इफ़ेक्ट, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि वो साउंड इफ़ेक्ट क्या है। और अगर आप उस साउंड इफ़ेक्ट को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा आगे तक देखिए, मैं आपको पूरा जो साउंड इफ़ेक्ट है मैं उसको दिखाने वाला हूँ आपको। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और आज के इस वीडियो में आप सुनने वाले हैं कुछ अमेजिंग और इंटरेस्टिंग साउंड इफ़ेक्ट। अगर आप उसे अपने वीडियोस में यूज़ करेंगे तो आपके वीडियोस में चार चांद लगा देगी। ऐसे ही कुछ पॉपुलर साउंड इफ़ेक्ट के बारे में अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को पूरा देखिए। मैं बताने वाला हूँ कुछ इंटरेस्टिंग साउंड इफ़ेक्ट के बारे में, मतलब जो आपको सुनाऊँगा वो काफ़ी अमेजिंग साउंड इफ़ेक्ट है, वो काफ़ी पॉपुलर है। बहुत सारे यूट्यूबर्स अपने वीडियो एडिटिंग के लिए उस साउंड इफ़ेक्ट का यूज़ करते ही करते हैं, जिससे कि वो वीडियोस काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है और लोग उसे ज़रूर देखते हैं। क्योंकि जो कॉमेडीज़ वीडियोस जो होती है उसमें साउंड इफ़ेक्ट का बहुत बड़ा रोल होता है और वो वीडियो को इंटरेस्टिंग बना देता है। क्योंकि जितने व्यूअर्स जो होते हैं उस वीडियो को जो देखते हैं, साउंड इफ़ेक्ट उनके लिए बहुत ही अमेजिंग होता है। आपको सही टाइम पे सही साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करना है और आपका वीडियो कमाल कर जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग साउंड इफ़ेक्ट सुनाता हूँ। Oi, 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 oi. Nope. Oh, no, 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 no.